जी मैं ही गुरनूर की मम्मी हूँ। देखिए और बच्चे होते हैं जो टीचर की सुनते हैं, पर आपकी गुरनूर तो टीचर को ही सुना के रख देती है। वेरी गुड बेटा, I mean, जवाब मत दिया करो। और इसने कल एक बच्चे को बहुत मारा। अरे कौन था वो बच्चा? मिस्टर खान का एक लौता बेटा था। वेल डन बेटा, वो मेरे एक्स का बेटा था, सही मारा उसको। आई थिंक आपने इसे कुछ ज्यादा ही सर पे चढ़ा रखा कहाँ है। सर पे चढ़ी है, बैठी तो है बेंच पे। और आप इसका क्या इंस्टा नहीं चेक करती? क्यों? कैसे कैसे पोस्ट पड़े होते हैं इसके इंस्टा पे तो। अच्छा, वो तो मैं ही एडिट करके देती हूँ। चलिए ठीक है, पर इसके बैग में उस दिन हमें एक फोन मिला था। कौन सा फोन? सैमसंग फोन। अच्छा तो ठीक है, वरना अगर आईफोन लाती और बैग के साथ फोन भी अगर गिर के टूट जाता तो भारी नुकसान हो जाता।